नमस्कार दोस्तों, आपके पास है 16 एम्पियर पावर प्लग। उसके आपको करने कनेक्शन। इसमें फ्यूज भी लगा हुआ है, इसमें इंडिकेटर भी है, स्विच भी है और दो इसमें सॉकेट। इधर है 16 एम्पियर सॉकेट और इधर है 6 एम्पियर। ये 5-in-1 पावर प्लग है। इसके कनेक्शन करने के लिए आप इसको कर लीजिए उल्टा। उल्टा करेंगे तो आपको इसके सभी पॉइंट दिखाई देंगे। आप ले लीजिए वायर। वायर का एक सिरा इधर स्विच है, स्विच के इस पॉइंट पे लगा दीजिए। वायर का दूसरा सिरा आप पकड़िए। इसको लगाने से पहले सॉकेट में 3 पॉइंट है, इधर लाइन पॉइंट, न्यूट्रल पॉइंट, अर्थ पॉइंट। आपको इसको लाइन पॉइंट पे लगाना है। यहाँ पे आप इसको लगा दीजिए इस पॉइंट पे। आप ले लीजिए और वायर। वायर का एक सिरा आप पकड़िए, इसको लगा दीजिए। इधर है फ्यूज, फ्यूज के इस पॉइंट पे इसको लगा लीजिए। और जैसे ये पॉइंट लूज है आप इसको टाइट कर लीजिए, ये टाइट भी हो जाता है। वायर का दूसरा सिरा आप लगाइएगा स्विच के इस पॉइंट पे। आप ले लीजिए इसमें काले रंग की वायर। इस वायर का एक सिरा आप पकड़ लीजिए, इसको आप लगाइएगा सॉकेट के न्यूट्रल पॉइंट। वायर का दूसरा सिरा आप लगा दीजिए इंडिकेटर के इस पॉइंट पे। यहाँ पे आप इस वायर को लगा दीजिए। इसमें आपको एक वायर और लेनी होगी। वायर का एक सिरा आप लगा दीजिए इंडिकेटर के इस पॉइंट पे। वैसे दोस्तों इसके कनेक्शन 3-4 प्रकार से किए जाते हैं। वायर का दूसरा सिरा आप लगाइएगा इस पॉइंट पे। आप दोस्तों वीडियो को तो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करो। आपको इसमें कुछ पैसे देने नहीं, वो बिल्कुल फ्री है। आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इस तरह से आप इसके कनेक्शन कर लीजिए 16 एम्पियर 5-in-1 पावर सॉकेट के। अब आप ले लीजिए सप्लाई वाली वायर। सप्लाई की लाल तार को आप लगा दीजिए फ्यूज के इस पॉइंट पे।
और सप्लाई की काली तार, न्यूट्रल तार को आप लगाइए सॉकेट के न्यूट्रल पॉइंट पे। आप जब भी न्यूट्रल वायर लगाएंगे इस वायर को आप यहाँ मत लगाइए, वरना ये इंडिकेटर का पॉइंट जल जाएगा। क्योंकि पावर सॉकेट से आप एसी को चलाएंगे या फिर गीजर को चलाएंगे, हैवी लोड चलाएंगे इसमें, तभी ये जल सकता है। तो आप न्यूट्रल को यहाँ दीजिए और फेज को यहाँ दीजिए। इस तरह से 5-in-1 पावर प्लग के आपके कनेक्शन हो गए हैं। सप्लाई दे करके इसको आप चेक कर लीजिए। सप्लाई इसकी आ चुकी है। फ्यूज कटेगा, आपका इंडिकेटर बंद हो जाएगा। ये लाइट को दिखाता रहेगा और यहाँ से आप इसको चला सकते हैं। इस पावर प्लग की सबसे अच्छी बात यही है, आप इसके में 16 एम्पेयर का टॉप लगा सकते हैं, 6 एम्पेयर का भी लगा सकते हैं।